आप लोग देख रहे हो स्कैरी ब्लड लाइन गेम। तो आज हम खेलने वाले गाइस लोन लूट। तो चलो खेलते हैं। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस। तो बंदे को भाई खोपड़िया तो दिखा, खोपड़िया तो दिखा भाई प्लीज। ओए ओ भाई साहब, खोपड़िया नहीं दिखा रहा था बंदा अपना। इसको ही पर्दा भाई जोड़ का एकदम। तो गाइस अपने को हारना नहीं है भाई। वी वॉन द मैच भैया। आगे बंदा आ गया। तो बंदा कहाँ है गाइस? भाई कवर चलो वरना फिर वन टैप दे देगा बंदा। खत्म हो गया। इमोट देखो बच्चे। अभी गाइस इमोट डाउनलोड ही हो रहा, तब तक मैंने सोचा एक वीडियो बना लूं। खैर भाई का हेडशॉट देखो इससे, दोनों गन से। चलो चलो गाइस। तो गाइस आज की लाइक है मैं 100 लाइक है। तो गाइस करा देना भाई। ओरे कोई ना फिर से इस बार नहीं किया गाइस। ओपी बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं गाइस? ओपी बोलते हैं। व्हाट अ हेड भाई, व्हाट अ लवली हेड भाई, लवली। चलो गाइस बंदा को देखते हैं क्या कर रहा है अभी। तो इस फिश को हेड मारने का ट्राई करेंगे अपन। पर इस बार भाई पूरा कॉन्फिडेंस है भाई मेरे को मार ही के जाएगा बच्चा आज। ये अरे भाई क्या ही छुप रहा है भाई बंदा। मैं हेड मारने के फिराक में पड़ा हूँ बच्चे को। दे दिया भाई, हेड पड़ता भाई इसको कसम से भाई। अभी हेड पड़ता इसको। ओए भाई क्या हो गया गाइस? ये कुछ टैप हो गया था भाई, इस तरह नहीं हो पाया। कोई ना बच्चे, इस राउंड में भाई बंदे को हेड देता यार मैं। इसको थोड़ा ऊपर रख देता हूँ। चलो यहाँ पे ठीक है। चलो तो गाइस मैं फोन प्लेयर हूँ। बंदे का काम तमाम। क्या है भाई हमसे मुकाबला? अरे मार दिया भाई, मार दिया बंदे ने भाई मेरी मान। भाई ग्लू लगने ही वाला था यार। सीजी क्राइम हो गया। रुक जाओ भाई, ब्रह्मास्त्र नहीं उठा पाएगा इस तरह भाई। इसमें मैं खिलाते हैं, मैं का अच्छा वाला स्किन भी है मेरे पास। पता नहीं इसके पास होगा या नहीं ईवो एक के। बंदा तो बढ़िया होना चाहिए ईवो एक के। भाई हेड पड़ा है बंदे को भाई। कैसे वो बंदा मेरे ग्लू के पीछे छुपा है। नूडा आना भाई प्लीज आजा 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 आजा। आ गया नूडा, खत्म भाई। ग्लू तो है नहीं, डालू क्या मोटी मार देता हूँ। तो
गैस अगली वीडियो कुछ इमोट शॉट्स होगी, मारूंगा इमोट शॉट। गैस आप लोग सब्सक्राइब करते नहीं हो भाई, कर देना यार प्लीज, वरना फिर यहाँ पे आ गया। इस बार भाई तू मरेगा। ओपी हेड भाई बोलते, भाई ओपी हेड बोलते। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तो बाय गाइस।